चला अपन ला सैलो दिखाता हूँ मैं। ये जो पट्टा है खदान द्वारा आते कोयला है, और बाद ये सैलो में पूरा स्टोर होते कोयला है। और बाद ट्रेन लगे है, ट्रेन है इनमें खाली होते कोयला है भैया। ये देखा गाड़ी आगे बढ़त जात है, कोयला लोड हो जात है, ट्रेन आगे बढ़त जात है। ये मस्त नज़ारा देखा तुमने, देखा ट्रेन लगे है पार। ये ट्रेन लगे है थे और ये सैलो है। ये पट्टा द्वारा आते कोयला है खदान से सीधा ये स्टोर होते और बाद गिरते बारी बारी से। बहुत बड़े यार।